हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल ओम रोड आंसर। तो एक नोटिफिकेशन आया है हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से पिछले कल यानी 21 अक्टूबर को, जो कि रिगार्डिंग है पोस्ट कोड 962 जो कि क्लर्क का था। उसका रिज़ल्ट आ चुका है। तो जिन्होंने भी इसका एग्ज़ाम दिया था वो अपना रिज़ल्ट इसमें चेक कर सकते हैं। बाकी जो टाइपिंग होगी वो इसमें टाइपिंग डेट भी आपको बता दी गई है, जो कि है 1 से लेके 5 नवंबर के बीच में 9:30 बजे हमीरपुर के प्रेमाइसिस में। तो ये टोटल जो जिन्होंने क्वालिफाई किए हैं रिटन एग्ज़ाम, तो वो 897 कैंडिडेट हैं। 897 कैंडिडेट्स ने ये क्वालिफाई किया है, जो कि आगे टाइपिंग के लिए जाएंगे। तो वह आप इसमें अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं, और इसका मैं आपको पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बाकी ज़्यादा डिटेल में आप देख सकते हैं कि 1 लाख से ऊपर लगभग 1,08,223 एप्लीकेशंस आए थे, जिनमें से कि 90,000 एप्लीकेंट्स जो हैं प्रोविजनली एडमिट हुए थे। फाइनली जो है 57,710 कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था, जिसमें से कि 33,000 तो एब्सेंट ही रहे। तो फिर उसमें से टोटल 57,700 में से 897 कैंडिडेट जो हैं प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट हुए हैं, वो उनके रोल नंबर ये हैं। आप चाहे तो वीडियो पॉज करके भी इसमें अपना रोल नंबर देख सकते हैं, अदरवाइज़ मैं आपको ये लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। सो ऑल द बेस्ट फॉर द क्वालिफाइड कैंडिडेट्स फॉर द नेक्स्ट लेवल, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। थैंक यू सो मच।